अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम और आप देख रहे हैं वसीम ऑटो वर्क्स। कोरे गाड़ी है, ब्रेक मारने पे आगे से आवाज़ आ रही है फ्रंट से। अक्सर आपने देखा होगा ब्रेक मारने पे आगे से आवाज़ आती है। जैसे पैडल पे प्रेस करें ब्रेक तो आगे से आवाज़ आती है। वो आपको दिखाते हैं आवाज़ किस चीज़ की होती है। अभी जैसे ये चलाएँगे, इसकी फ्रंट वाली जो डिस्क है ना वो टेढ़ी है। ये देखें क्लीपर आगे पीछे हो रहा है। डिस्क टेढ़ी होने की वजह से क्लीपर आगे पीछे हो रहा है, क्लीपर बबलिंग कर रहा है। तो हम इस पे काम करते हैं, मुकम्मल इसके डिस्कें एक्सल स्पेंडल खोलेंगे और ये लेथ मशीन में भेज के मुकम्मल काम करवाएंगे। अगर हम इसका खाली डिस्क फेसिंग करवाएंगे तो अगर हब या इसका एक्सल वैक्सल या अगर कोई टेढ़ा होगा तो ये फॉल्ट दोबारा आएगा। तो हम इसका मुकम्मल काम करवाएंगे, मुकम्मल खुलवाने के बाद लेथ मशीन में भेजेंगे, तो ये मुकम्मल काम होके आएगा तो फॉल्ट ये दूर हो जाएगा इसका। पहले भी किसी ने फॉल्ट दूर करने के लिए इस पर सिलिकॉन लगाई हुई है ब्रेक पैड के ऊपर। ये देख रहे हैं ब्रेक पैड के ऊपर सिलिकॉन लगी हुई है। ये इसका हल नहीं है। कुछ दिन के लिए तो ये आवाज़ बंद हो जाएगी, लेकिन फिर जो है ना दोबारा आ जाएगी ये आवाज़। ब्रेक पैड का फॉल्ट नहीं है, ब्रेक पैड ठीक है, ब्रेक पैड यही फिट होंगे। ब्रेक मारने पर आवाज़ आती है या फिर पैडल में बबलिंग आती है अंदर से। मसला यही होता है इसकी डिस्क टेढ़ी होती है। मज़ीद वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। अब इसकी फ़िटिंग खुल रही है, जैसे मुकम्मल फ़िटिंग खुल के बाहर आएगा तो फिर आपको दिखाते हैं। बाजार को पैकेट निकला चलेगा। दोनों तरफ से फिटिंग खुल के बाहर आ गए मुकम्मल। अब ये जाएंगे लेथ मशीन पर, वहाँ से मुकम्मल फेसिंग होगी इनकी। फेसिंग हो के आएगी जैसे ये दोबारा फिटिंग होगी। साथ साथ इंजन ट्यूनिंग कर रहे हैं। गाड़ी में लंबी स्टार्टिंग है तो हमने इसको खोला है। सारी चीज़ें खोलने के बाद जो है ना इसमें इंजन ट्यूनिंग कर रहे हैं। पॉइंट, प्लग, टैपेट, ये सारी चीज़ें चेक होंगी और आपको बताएंगे इसमें क्या मसला था, लंबी स्टार्टिंग क्यों थी। दोनों डिस्कें मुकम्मल फेसिंग होके आ गई हैं। गाड़ी में फिटिंग चल रही है। दोनों कंप्लीट करके स्टार्ट करके फिर देखते हैं इसको। जैसे पहले बबलिंग कर रही थी, अब जो है ना बबलिंग नहीं करेगी, ये फॉल्ट ख़त्म हो जाएगा। अब इसके टैपेट जाम थे, गैस पे चलने की वजह से टैपेट जाम हो जाते हैं, उसकी वजह से गाड़ी की लंबी स्टार्टिंग होती है। पहले आपने देखा था डिस्क टेढ़ी थी, डिस्क टेढ़ी होने की वजह से क्लीपर आगे पीछे हो रहा था, बबलिंग कर रहा था। अब देखें, अब बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, अपनी जगह में सही है।
मसला सिर्फ यही था, इसकी डिस्क टेढ़ी थी, उसकी वजह से गाड़ी में आवाज़ आ रही थी ब्रेक मारने पे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।